बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर अस्ताचन में एक गाड़ी नीचे जाने की वजह से एक्सीडेंट हो गया और ये जानी मानी नुकसान नहीं हुआ। वैसे ही गाड़ी का हाल देखे और यहाँ तमाम जो अहलियान अस्ताचन है और अहलियान शाहदान जो है सब इधर मिलके अपनी काविशों से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई ख़ास नताइज नहीं निकलने, क्योंकि ये रास्ता इतना पुल इतना खस्ता था और गवर्नमेंट की कोई ख़ास इमदाद ना होने की वजह से ये हाल देखे क्या हाल हुआ है। और ये काम के टाइम है इस टाइम पे और सारे जवान और सब इधर लगे हुए हैं और बहुत मुश्किल हाल में ये गई है। तो आप सब इसको देख सकते हैं, बिल्कुल देखें। उस तरफ भी मैं आपको नज़ारा करवाता हूँ, बहुत हाल बुरा हुआ है, बिल्कुल गाड़ी दोनों तरफ ही नीचे से गई है। सामने का हाल है देखें, बिल्कुल नीचे गई है, बिल्कुल पुल खस्ता हाल है। ये देखें बिल्कुल ख़त्म हुई है और ये गाड़ी का हाल ये लोड, इसको लोड थी फुल लोड घास और ये देखें नीचे तो बहुत बुरी हालत में आप। ये देखिए जवान ज़्यादा लगे हुए माशाल्लाह से, जियो जियो, शाबाश शाबाश, जियो जियो। ये वो साहब भी लगे हुए माशाल्लाह से माशाल्लाह। ये देखिए जवान मेहनत हुआ वही, ये देखें बहुत मुश्किल हाल में आगे सबको दुआ मुआ हो रही है। तो जबरदस्त जबरदस्त, जिंदाबाद जिंदाबाद, जैसे जोर लगाओ जोर लगाओ। अब्दुल्ला ओ अब्दुल्ला भी इधर आए हुए देख। और ये 3 दिन से हालत बुरा था इस रोड का, लेकिन क्या करें, कोई इमदाद ना होने की वजह से। पिछले साल हमने इसके हवाले से आप बताया था, लेकिन कोई ख़ास एक्शन ना होने की वजह से यह हाल हुआ है। आप देख सकते हैं सब जवान इस तरफ लगे हुए हैं और सब की काविशों से। और मौलाना साहब कुछ कहना चाहेंगे इस हवाले से आप? गवर्नमेंट की वो है, गद्दारी है, नाअहली है, इंतजामिया की नाअहली है और इलाका के आवाम को इसके बारे में देखना चाहिए, गौर करना चाहिए, हिमायत करके इसको मरम्मत करना चाहिए था। करने की वजह से इस तरह मसाइल पैदा होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। ये अपने हमारे क़िबला साहब थे मौलाना अशरफ साहब, जो अपनी खूबसूरत इज़हार ख्याल कर रहे थे इस रोड के हवाले से। लेकिन देखें इंशाल्लाह जल्दी, शाबाश शाबाश, जो लो जो लो। तो ये बड़ी मुश्किल है और बहुत खस्ता हालात हैं। तो देखें बहुत ख़तरनाक तरीके से, जानी मानी नुकसान नहीं हुआ कोई, बस तो बहुत ख़तरनाक है। और ये काम का टाइम है, इस सीज़न पे इस तरह होना बहुत मुश्किल है। ये देखें ये इब्राहिम साहब है, उस्ताद साहब, ये बड़ी बहुत ज़बरदस्त कोशिश लगा हुआ उस्ताद और सर नवा बेमाले कर दे। ओए मतलब बहुत मुश्किल है।